जेब से हाथ बाहर ही नहीं आ रहे, इतना ठंडा ठंडा मौसम है। बेचारी जैस्मिन इसके अरमानों पे पानी फिर गया सर। जैस्मिन के? हाँ। कैसे? बॉम्बे में इतनी शॉर्ट्स इसने खरीदी थी ना, नीली पीली हरी, पहले दिन व्हाइट वाली पहनी और घुटने ऐसे हो गए। फिर धीरे धीरे इसका भी मौसम बढ़ता जा रहा है। अब मैं बिल्कुल शॉर्ट्स नहीं पहनूंगी। हमारे विकास भाई, मतलब बिग बॉस में देखा इतना बोलते थे एक लीडर की तरह। इधर चले समझ ही नहीं आती बेचारे भाई की आवाज, इतनी ठंड है। रिद्धिमा सर, मुझे ऐसे लगता है कि रिद्धिमा से जब भी बात करते हैं हमको लगता है कि हम किसी ऑपरेटर से बात करें। तुम खाना खाओगी क्या? मैं खाकर आ गई हूँ।